अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। आज एक और वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। रात हो रही है, स्नो स्टॉर्म भी आया हुआ है, हवा भी बहुत तेज़ चल रही है और स्नो भी बहुत तेज़ आ रही है, बहुत ज़्यादा आ रही है। बाकी वीडियो दिन की रोशनी में बनाऊँगा, ज़रूर देखिएगा। गुड मॉर्निंग। सुबह हो गई है, सब कुछ ब्राइट ब्राइट दिख रहा है। दुआ है ये सुबह सबके लिए खैर व आफियत की सुबह हो। ये टाउनशिप की गाड़ियाँ अपने काम में मसरूफ़ हैं। ये हमारे घर की सीढ़ियाँ, बच्चों की साइकिलें, सब के ऊपर बर्फ़ आ गई है। ये मौसम अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है, लेकिन सिर्फ़ घर के अंदर से विंडो से बाहर देखने में अच्छा लगता है। बाहर निकल कर कुछ भी अच्छा नहीं लगता, बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है। अच्छा इसलिए नहीं लगता कि स्नो हटानी पड़ती है। स्नो के साथ हवा भी बहुत तेज़ है, बहुत तूफ़ानी हवाएं चल रही हैं। Hi, my name is Maryam. The ground looks like it's very white, and I also like the snow because it feels so cold, and I can see the truck that's going beside the road, and I really like snow because it's my favorite season, winter. Winter is my favorite season. Wow, the Woodford Township's truck is going to clean the snow.
लें जी, मेरी एक्सरसाइज स्टार्ट हो गई है। ये स्नो शॉवल है, इससे स्नो हटाने में बहुत आसानी हो गई है। हवा इतनी तेज़ थी कि स्नो उड़ के खुद मेरे ऊपर भी आ रही थी। I am looking from the window, and my name is Maryam. Daddy is cleaning snow. It's very cold outside, so I'm looking from the window. चलें, आप लोग वीडियो एंजॉय करें, हमें इजाज़त दें, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।